हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे डिस्क ब्रेक की। क्या डिस्क ब्रेक, आप सोच रहे हो यार डिस्क ब्रेक किस बारे में। डिस्क ब्रेक तो बहुत सारी टाइप के होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मान लो आपके पास पल्सर गाड़ी है और आगे की डिस्क ब्रेक उसकी काम कर रही है, आप इस गाड़ी को फर्स्ट क्लास तरीके से लेके गए हो और बीच रास्ते में जंगल के अंदर जंगल भी पड़ जाए, दिल्ली के अंदर भी काफी जंगल है, तो जंगल की साइड से आप निकल रहे हो और उस साइड से आपकी हो गई व्हील जाम, आपका डिस्क ब्रेक वहीं जाम हो गया और आप बस हो परेशान कि यार बस क्या करना होगा, अब इस व्हील को कैसे फ्री करेंगे हम। तो दोस्तों आपके उस टाइम मन में एक ही ख्याल आएगा, यार बस इसका व्हील फ्री हो जाए आगे का, तो मैं इस गाड़ी को लेके सीधे मैकेनिक के पास निकलूं। तो पर दोस्तों वहां पे तो मैकेनिक मिलेगा नहीं, और तो आपको उस टाइम करना क्या होगा, हम सिखाएंगे आपको किस तरीके से आपको व्हील फ्री करना है और बिना किसी टेंशन के आपको गाड़ी अपनी चलानी है। ठीक है दोस्तों, तो ये समय ना गवाते हुए हम सीधे निकलते हैं वीडियो की तरफ और आपको मिलते हैं स्क्रीन पर। ये ट्रिक को यूज करना बहुत यूजफुल है, ये ट्रिक है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके साथ ऐसा होता है तो इसको जरूर यूज करिए। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, अगर चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब करिए और ज्यादा पसंद आए तो नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिए। ओके दोस्तों, चलो मिलते हैं स्क्रीन पर। देखो दोस्तों, ये हमारी बाइक है डिस्क ब्रेक वाली। ठीक है दोस्तों, तो जैसे मान लो आपकी गाड़ी का रास्ते में व्हील जाम हो जाता है तो आप क्या करोगे। दोस्तों देखो, जैसा कि आप देख रहे हो ये हमारी डिस्क ब्रेक गाड़ी है, डिस्क ब्रेक आगे का व्हील है। इस गाड़ी का नाम है सुजुकी जिक्सर SF। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये जो गाड़ी है हमारी, इसका डिस्क ब्रेक का जो ये कैलिपर, ये देखो मेन जो चीज़ होती है हमारी डिस्क ब्रेक की, ये होती है। इससे होता है व्हील ज़्यादा जाम और व्हील फ्री। अगर आपकी गाड़ी आपको रखता है रास्ते में है और उसका व्हील जाम हो गया है तो उस टाइम पे सिर्फ आपको एक ही सिचुएशन दिखाई देगी कि यार बस मेरी गाड़ी का व्हील फ्री हो जाएगा कैसे भी करके, मैं बाद में आगे जाके मैकेनिक से प्रॉब्लम अपनी सॉल्व करा लूंगा। तो दोस्तों उस टाइम आपको करना क्या है, अगर आपकी गाड़ी में आपको लगता है कि औजार की किट आप साथ में लेके घूमते हो तो दोस्तों सीट के नीचे ये वाला पाना जरूर रख लें। आपकी गाड़ी में जितनी भी बाकी बाइक होती हैं, जितनी भी बाइक होती हैं, हीरो होंडा की, अगर आपके पास मतलब पल्सर है, हीरो होंडा की कोई एक्सप्रो वगैरह गाड़ी, जितनी भी गाड़ियाँ होती हैं सब में यही पाना लगता है। ठीक है दोस्तों, ये पाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसका 8 नंबर का एक पाना होता है। इस पाने को अपनी टूल किट में आप रख सकते हो, ये बहुत काम आता है इमरजेंसी में। तो दोस्तों आपको करना क्या है, सिंपल है दोस्तों। ये जो रबड़ होती है ये हमारी लगी होती है यहाँ पर, इस रबड़ को सबसे पहले तो आपको हटाना है और उसके बाद ये जो पाना है इस पाने को इस तरीके से लगाना है। ठीक है दोस्तों, इसमें आपका ये वाला पाना इस टाइप से लग जाएगा और पाना को लगाने के बाद आपको क्या करना है, इस बोल्ट को लूज करना है। एंटी क्लॉकवाइज जब इस पाने को घुमाओगे आप, जिधर गाड़ी किसी नहीं घूमती उधर की तरफ घुमाओगे तो ये ऑटोमेटिक आपकी गाड़ी के अंदर से बोल्ट लूज हो जाएगा और यहाँ से ऑयल निकल जाएगा, जो डिस्क ब्रेक ऑयल होता है वो निकल जाएगा। ठीक है दोस्तों, जब ये डिस्क ब्रेक ऑयल निकल जाए तो आप बोल्ट को टाइट कर देना और टाइट करने के बाद आप 2-3 बार ऐसे करना दोस्तों और उसके बाद आपकी गाड़ी का व्हील एकदम फ्री हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आप यहाँ पे बात करते हैं पाना आपके पास नहीं है और आपको व्हील फ्री करना है तो कैसे करोगे आप। दोस्तों देखो बहुत सिंपल है, अगर आपके पास पाना नहीं है, आपके पास औजार नहीं है ये वाला और आप व्हील फ्री करना चाहते हो तो दोस्तों देखो आपको इमरजेंसी में कुछ भी नहीं मिलेगा सिर्फ ईंट पत्थर के अलावा। ठीक है दोस्तों, वहां पर आपको हथौड़ा तो मिलेगा है नहीं, जो आप प्रॉब्लम सॉल्व कर लो एकदम बारी। तो आपकी प्रॉब्लम को मैं सॉल्व करते हुए बता दूं, आपको वहां पे कोई ईंट या पत्थर कुछ भारी सी चीज लेनी है और इस वाले हिस्से पे देख रहे हो आप, इस वाले हिस्से पे 2 या 3 बार चोट मारनी है हल्के हाथ से, 2 या 3 बार चोट मारनी बहुत हल्के हाथ से। ठीक है दोस्तों, अगर आप यहाँ पे चोट मारोगे 2-3 बार हल्के हाथ से, जिस हिसाब से आपमें नुकसान भी ना हो और आपकी गाड़ी का व्हील में इसमें प्रेस भी हो जाए। इसमें 2 हमारे पिस्टन लगे होते हैं, हाइड्रोलिक पिस्टन जो होते हैं वो पंप हो जाते हैं, प्रेस हो जाते हैं वो, जिस चक्कर में वो जाम कर देते हैं व्हील को, इस प्लेट को। ठीक है दोस्तों, असल में व्हील जाम नहीं होता है, प्लेट जाम होती है ये वाली। ठीक है, तो दोस्तों उसको पत्थर को जब इसमें मारोगे तो उसके बाद ऑटोमेटिक वो पिस्टन जो है वो रिलीफ हो जाएंगे, नीचे की तरफ चले जाएंगे वो, और आपका ये व्हील फ्री हो जाएगा। आप अपनी गाड़ी को बिंदास ले जा सकते हो जैसे मर्जी, टेंशन फ्री होकर। पर दोस्तों यहाँ पे एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, जब इसमें आप ईंट पत्थर वगैरह कुछ भी मारोगे तो उसके बाद आपकी व्हील फ्री तो हो जाएगा, पर जैसे ही आप डिस्क ब्रेक मारोगे तो आपकी गाड़ी का व्हील दोबारा जाम हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, जब ये व्हील फ्री हो जाए तो आपको ब्रेक आगे की नहीं मारनी है, पीछे की ब्रेक यूज करनी है और जब तक ब्रेक नहीं मारनी है जब तक आपकी गाड़ी आपके मैकेनिक के शॉप पे ना पहुंच जाए। ठीक है दोस्तों, वहां पर आपकी गाड़ी की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी जहां पर आप मैकेनिक को ले जाओगे। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करिए, अगर आपको ये वीडियो और ये चैनल बहुत अच्छा लगा है तो इसे सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को आगे भी शेयर करिए ताकि किसी दूसरे इंसान की हेल्प हो सके, क्योंकि आज की डेट में डिस्क ब्रेक वाली गाड़ियां दुनिया भर में चल रही हैं और ऐसा नहीं होता कि प्रॉब्लम ना आए, प्रॉब्लम बिल्कुल आती है। डिस्क ब्रेक की गाड़ियां प्रॉब्लम करती हैं क्योंकि कीचड़ पत्थर यहाँ पे सब चलता है। ठीक है दोस्तों, और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के साथ साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इस वीडियो को देखा, टाइम दिया अपना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।